भैया भाई भैया के ना मार देना, भैया को तो हटने दो। कहाँ मार दिया? चलूंगा मैं। अरे आप ही निकालोगे। गेम में मत आओ भाई तुम। नहीं आएगा नहीं आएगा, मत करना कुछ अभी कुछ मत कर। अब तो अपने आप ही हुआ वो। हेलो 6 आ गया। 24। वेलकम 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 इन नया वीडियो। तो यार सुबह सुबह हम जाने वाले हैं मसूरी झील। इस बार जो होने वाला है वो होने वाला है चैलेंज गेम। अभी शॉपकीपर के साथ कुछ जीतने का ट्राई करेंगे वहाँ जाके है। तो जल्दी चलते हैं एक्चुअल लोकेशन पे। लेकिन फर्स्ट टाइम चैनल पे आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट। कौन सा गेम पसंद है और कौन सा गेम आप देखना चाहते हो वो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना है। तो जल्दी चलते हैं एक्चुअल लोकेशन पे और खेलते हैं बहुत सारे गेम। डालो भाई रिंग। चैलेंज हो ना बेसिकली ये। अभी तो यही बताया था, क्या हो गया गजनी? ये गया देखो। नहीं गया। एक और है आपके पास, चांस कर लो जो करना है। ये भी नहीं गया। आओ चलो। ये बहुत दूर है यार, ये सारे जो गिफ्ट हैं हमारे से। जब जीत जाते हो तो पास होते हैं यार। कोई नहीं, आओ तुम आओ। तैयार हो? कपड़े पहन रखे। कपड़े में डालना है, यहाँ डालना है। अरे यार बॉटल। तुमने बहुत गलत चीज चुनी। बॉटल गलत थी। हाँ थोड़ा पास का डाल दो। मैं कह रहा हूँ लास्ट है, बात मान लो। रिंग आई। डार्ट करो, मारो डांट मारो। ये इसमें क्या करना है? डार्ट है बीच में, सेंटर में 100 रुपीज है भाई। वो नहीं आने के। खेल कौन रहा है अभी? भैया भाई भैया के ना मार देना, भैया को तो हटने दो। कहाँ मार दिया? 3 नंबर लास्ट में हूँ। स्टार्टिंग कहाँ से की थी, कहाँ पहुँचा है? अब मैं खेलूंगा बोर्ड। हाँ ठीक है। कहाँ बोर्ड है, कहाँ मार भाई तो लेकिन प्रोग्रेस देखो कितनी अच्छी हुई। क्या यहाँ दिखाओ। क्या करोगे यहाँ? मैं कुछ ना कुछ लेके आऊँगा। चलो देखते हैं कितना हुआ। 5 10 सही जा रहे हो। मैं सही जाया करता हूँ। 14 बड़े नंबर बनाने की कोशिश। 14 और 5 19 ये सेकंड लास्ट 21 3 पे डालो। अब 3 तो चला जाएगा। जीत का चेहरा यहाँ दिखा दो। हाँ हाँ बन गया नंबर, देख लो। साइड से डालो। 3 तो बन जाएगा। अगर अभी भी ना बना तो बन गया। 3 नंबर 24 भाई। क्या मिला? रिंग। रेनबो। अरे कोई नहीं, इनाम होता है, कुछ भी मिले। अब मैं दिखाऊंगा कैसे जीतते हैं। तुम वो गिराओ ग्लास। वो नहीं गिरा सकता मैं। यही दोबारा। हाँ करो, तुम भी खेल लो। शुरुआत ही खराब हुई। क्या करे जा रहे हो ये? सारी 1 पे भी। अब तो कुछ नहीं हो सकता। 4 2 6 हो गया। 10 15 ना पड़ा। 4 चाहिए। 4 बन सकता मैं हूँ क्या? अरे जाओ। अरे हवा का प्रेशर इधर की साइड है। मेरी बात मानी नहीं, ये हो गया काम खराब। क्या है? बॉल गिरा? ये ग्लास बॉल से मार दो। बॉल जाएगी पीछे, मुझे लग रहा है। अरे एक रह गया था। शिट। तो कोई नहीं, अच्छा प्रयास था, ट्राई अच्छा किया। अच्छी थी लेकिन बहुत ज़्यादा। चलो फोन छोड़ो और लग जाओ काम पे। निकालो। क्या निकालूं? ये बहुत सारे टॉयज हैं यहाँ। हो गया स्टार्ट। ये आ सकता है, ये ऑरेंज वाला। वाइट वाला भी आ सकता है। भाई ने बोला बहुत दिन बाद आया ये, इसी की बात मानूंगा मैं तो हमेशा ही आता हूँ। क्यों? ये स्माइली आ सकता है। हाँ ये जो है, ये स्माइली कर दो। नहीं आया, कुछ नहीं आएगा। अरे यार आप भी करो। आऊँ मैं भी? मानव जी मैं तो नहीं कर पाया, शायद आप कर लो। आप कर लोगे? ये कौन सा? ऑरेंज नहीं आएगा। पहले बात, स्माइली आएगा भाई। स्माइली आएगा। अरे स्माइली आएगा, बात मान लो। आएगा ही स्माइली या वाइट आएगा। वाइट अब ऊपर भी आ गया है। क्या कर रहे हो? वाइट आएगा या फिर स्माइली आएगा, दोनों में से एक ही आएगा। पीछे लाओ। अब तो वाइट ऊपर आ गया है। अबे आराम से। अपने आप भाग रहा ना? नहीं आराम से करो। एक बार में दबा के मत रखो ना। एक मिनट रुको। मैं निकालूंगा मैं। अरे आप ही निकालोगे। गेम में मत आओ भाई तुम। नहीं आएगा मत करना कुछ अभी कुछ मत कर। अब तो अपने आप ही हुआ वो। टाइम खत्म हो गया ना। वो एकदम जा रहा। आप तो कर ही नहीं पा रहे थे कुछ। हर चीज में ताकत थोड़ी चाहिए, इतनी बड़ी बॉडी की। जहाँ जीत नहीं पाए उसके बाद कहीं और। हाँ चलो। हाँ क्या पसंद आ गया? जो उठाना उठा लो, मैं दिलाऊंगा तुम्हें।
ये क्या है ये? कुछ भी करने के लिए कवर में ये बढ़िया है। पहुंचेगा तो ये कर सकते हो। चलो ले ये शॉपिंग में। कॉम्प्लीमेंट्री। अच्छा ये अच्छा ये मिल गया क्या हमें? लगाते हैं ना। हाँ जी। हाँ ये बढ़िया है। चलो कुछ तो मिला, कुछ ना होते भी कुछ मिल गया है। चले और मानो भैया हाँ खुजली करते रहना हर जगह। चलो पहले खेलते हैं गेम। हाँ, चलो। फालतू की बातें मत करो। मैं खेलूँ आप खेलोगे? मैं खेलूंगा तो। चलो आराम से खेलना है। इस बोर्ड की खासियत यही है, आराम से डालो इसमें। 4 कितना हुआ? 6। एक या 6? एक बॉल खराब हो गई। कोई बात नहीं, आपने तो कितनी करी है ऐसे। ये भी खराब ही करी देखो। ये नहीं गई अभी। 6 हुआ है। 9 12 और अब आया आपका 12। अरे कहाँ पहुंची भाई, एंड में ही पहुंच गई। 14 रुक जाओ, 5 चाहिए। 5 आ जाएगा। आएगा नहीं आया। हो गया बस। चलो तुम खेलो। आओ खेलो जीतो आओ खेलो जीतो। मैं इस पे खेलूंगा। इस वाले बोर्ड पे शुरुआत बड़े नंबर से करो यार। 3 आया। हाँ मजा आ गया। अब बड़ा नंबर 11। 5 तो जाएगा। 16 18 18। और कितना चाहिए? 1 या 6? ये लो 6 आ गया। 24। भाई क्या मिला 24 पे? फिर वही, फिर रेनबो मिल गया। काफी मेहनत करने के बाद भी रेनबो ही आया। कोई नहीं, गिफ्ट होता है, जीत होती है। सो फाइनली यार गेम्स तो खेल लिया, घर आ गया वापस। बड़ा मजा है, एंटरटेनिंग वीडियो था। आई होप एंजॉय किया होगा। मैंने खेल के आपने देख के। तो मिलता हूँ ऐसी नेक्स्ट वीडियो में कुछ डिफरेंट टाइप की वीडियो में। तो अंटिल देन गुड बाय।